चलिए अब हम देखते हैं क्लच प्लेट, एक नए क्लच प्लेट को कैसे सेट करते हैं। ये चलो भाई क्लच प्लेट है, ठीक है। हाँ ये प्रेशर प्लेट है। ओके। हम लगाते हैं इसको। एक क्लच प्लेट हो गई, ओके ओके ये प्रेशर प्लेट हो गई, एक क्लच प्लेट हो गई, हाँ एक प्रेशर प्लेट हो गई, एक क्लच प्लेट हो गई, एक प्रेशर प्लेट हो गई। और ये हो गया इसका सेंटर। इसको लगाते हैं। ये हो गया सेट, ठीक है जी। ठीक है, ये सेट हो गया, यानी क्लच प्लेट सेट हो गया इसमें। सेट हो गया बिल्कुल। देख रहे हैं जैसे ये नया वाला क्लच प्लेट जो नया अभी हम खरीद के लाए थे, वो नया प्लेट इस पर सेट कर चुके हैं। एक प्रेशर प्लेट डालते हैं, फिर क्लच प्लेट, फिर प्रेशर प्लेट, फिर क्लच प्लेट, ऐसे करके पूरा हम कर लेते हैं। उसके बाद में इसको ये ऊपर वाले कवर से हम सेट कर देते हैं, इसको लगाते हैं डाल के। अब हम इसको इंजन में फिट करते हैं। इंजन में फिट करने के लिए सबसे पहले दोनों को हाथ से आराम से कस के पकड़ेंगे ताकि वो छूटे ना और गिर ना जाए नीचे। अब इसमें लगाते हैं, इंजन में लगाते हैं। अब ये देखिए, इसमें फोर्स भी करना पड़ रहा है, दबाना भी और धक्का भी देना पड़ रहा है। हल्का सा धक्का देते हुए सेंटर में मिलाते हुए बोलते तो ये सेंटर में मिल गया और ये बैठ गया इसका क्लच प्लेट, ठीक है जी। ठीक है। और इसके बोल्ट नट लगाते हुए ये इसके दो पार्सल हैं, इसको ऐसे लगाते हुए और इसका नट है, इसकी उल्टी चिवड़ी होती है तो इसलिए उल्टा टाइट करना पड़ता है इसको। जोर से बोलते चल। इसकी उल्टी चूड़ी होती है, इसको उल्टा टाइट करना पड़ता है। अब हम इसको टाइट कर रहे हैं तो इसका कूलर लगा रहे हैं इसका, जिससे ये पकड़ ले और हम नट टाइट कर लें। तो ये हमने 4 खांचे वाला कूलर लगा दिया, ठीक है। अब हम ये टाइट करने वाला इसका कूलर लगा रहे हैं। ये लगा दिया हमने टाइट करने वाला कूलर। अब हम इसको टाइट कर रहे हैं। अब ये उल्टा टाइट होगा, अब ये टाइट हो रहा है। आराम आराम से इसको टाइट करते जाना है। आराम आराम से इसको टाइट कर रहे हैं और ये हल्का सा ताकत लगा है, ये टाइट हो गया, ये टाइट हो गया पूरा। अब इसको हम कूलर को निकालते हुए इसका प्ले चेक कर रहा हूँ। इसमें क्लच प्लेटों में एक प्ले होती है, अगर एक प्ले नहीं रहेगी तो ये क्लच काम नहीं करेगा, ठीक है। अब इसमें प्ले है तो ये इसका मतलब आगे पीछे हो रहा है। आगे पीछे हो रहा है, तो अगर ये आगे पीछे नहीं होगा तो इसका क्लच काम नहीं करेगा। अच्छा ठीक है। अबे हम इसकी क्लच की स्प्रिंग लगा रहा हूँ, क्लच की स्प्रिंग लगा रहा हूँ 4। एक क्लच की स्प्रिंग लगा दी इसकी। अब इसके बोल्ट लगा रहा हूँ मैं, उसके बाद इसकी बेयरिंग लगाऊंगा, फिर एक क्लच फिट होगा जाके। फायदा क्या होगा है? बना बारी बारी से हर नट को, हर बोल्ट को थोड़ा थोड़ा सा टाइट करते जाएंगे। एक बोल्ट को एक ही बार में टाइट नहीं कर देंगे, धीरे धीरे। ज़्यादा एक बोल्ट ज़्यादा टाइट हो गया तो इसका बैलेंस आउट हो जाएगा। बैलेंस आउट होने का मतलब है क्लच काम नहीं करेगा। ठीक है, तो धीरे धीरे हम कसते जाते हैं। धीरे लेवल से टाइट कर रहा हूँ इसको।
अब ये टाइट हो गया। अगर मैं ऐसे ही लगा दूंगा तो इसका ऑयल लीक होगा। तब हम पैकिंग लगाएंगे इस पर। कौन इंटरेस्ट? अब जैसे कि देख रहे हैं कि पैकिंग लगाने के लिए इस पर जो होता है, इस पर ये कुछ होता है, चिपकाया हुआ होता है। इसको पूरी तरह से साफ़ करना है। साफ़ करने के बाद ही ये दूसरा पैकिंग चिपकेगा। जैसे कि इस पर अभी लगा हुआ है, इसको हम साफ़ कर रहे हैं। साफ़ करेंगे तब इन्हें तो लीकेज हो जाएगा और ऑयल सारा बाहर निकल जाएगा इंजन से। अगर हम ऐसे इसलिए इसको पूरी तरह से साफ़ करना है, पूरी तरह से ये क्लीन होना चाहिए। अब देखिए, इस पर हम पैकिंग चिपकाने के लिए सबसे पहले तो ये बॉन्ड जो है, बॉन्ड से चिपकाएंगे। बॉन्ड पूरी अच्छी तरह से लगा लेते हैं। ये बॉन्ड पूरी अच्छी तरह से चारों साइड ये पूरे इस पर लग जाएगा, पूरे इस पर बॉन्ड लग जाएगा। अब बॉन्ड लगाने के बाद में बोलो। पैकिंग लगा रहा हूँ, ये पैकिंग लग गई इसकी। इसके बाद इसकी दोनों डाबर लगाते हुए अब ये पैकिंग लग गई इसकी पूरी प्रॉपर तरीके से। अब हम इसको सेट करेंगे। इसमें हमारा ये क्लच प्लेट का काम पूरी तरह से हो चुका है। अब हम इसको सेट करने के लिए पैकिंग लगा दिए हैं। अब पूरे खांचे में आराम से इसको सेट कर देंगे। अब बैठ गया। अब इसका क्लच चेक कर रहा हूँ, ये पूरी तरीके से क्लच काम कर रहा है इसका। मैं इसके बोल्ट टाइट कर रहा हूँ। आमने सामने के बोल्ट होते हैं जो, उसको टाइट करता हूँ मैं। काफ़ी मिस्त्री होते हैं जो एक साइड के बोल्ट टाइट करते हैं, लेकिन मैं आमने सामने का बोल्ट टाइट करता हूँ जिससे लीकेज ना हो और प्रॉपर तरीके से टाइट हो जाए। और मैं इसको टाइट कर रहा हूँ। अब हम इस इंजन को हम पूरी तरह से टाइट कर दिए। हर बोल्ट को अच्छे से टाइट कर दिए हैं ताकि वो लीकेज ना हो, क्योंकि यहाँ से अगर हल्का सा भी अगर यहाँ पे रह जाएगा स्पेस तो उससे ये लीकेज हो जाएगी। ऑयल जो है ये बाहर निकल जाएगी, नीचे बाहर निकल जाएगी। अब हम ये किक को सेट कर रहे हैं और किक सेट करने के बाद अभी हमारा पूरी तरह से सेट हो चुका है। इसमें ऑयल डाल देंगे, बस हो गया। इन क्लच प्लेट का काम पूरी तरह से संपन्न हो गया। दोस्तों, हमारे ये वीडियो आपको कैसा लगा इसको बताएं, कमेंट करें और लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इसी से हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो पहुंचा सकते हैं इसी तरह से नॉलेज के लिए। जय हिंद।